ये 2 टन है, ऐसी 5 ट्रक है, मतलब 10 टन माल लेके आया हूँ। क्या बात बोला रे। मंगल सिन्नू से मैं बात करके भाव फिक्स करता है, तू निकल। ए भाई, ये 2 टन है, ऐसी 5 ट्रक है, मतलब 10 टन माल लेके आया हूँ। क्या बात बोला रे। मंगल सिन्नू से मैं बात करके भाव फिक्स करता है, तू निकल। ए भाई, मंगल सिन्नू को माल नहीं बेचने का है रे, अपने को तुम्हारे साथ डायरेक्ट धंधा करने का है। वो बताए ये 2 टन है, ऐसी 5 ट्रक है, मतलब 10 टन माल लेके आया हूँ। क्या बात बोला रे। मंगल सिन्नू से मैं बात करके